अनाम ये देखें सर, आज माशाल्लाह से गुलाबी बकरे लखाने हैं वीडियो के अंदर ना। अनम भी हमारे साथ है। आज वीडियो शुरुआत करते हैं। आज इंशाल्लाह से मज़ा आने वाला है। 2 कलर वाले बकरे हैं, बाकी सारे वाइट ओरिजिनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ मान में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज आप सब दोस्तों की दुआओं के साथ और अल्लाह ताला के रहम करम और फजल के साथ एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। मेरे प्यारे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह से 1 दर्जन बकरे हैं, 12 बकरे, सारे के सारे राजनपुरी गुलाबी बकरे। कल मैंने मोहम्मदपुर में वीडियो लगाई थी। काफ़ी सारे मेरे दोस्त कह रहे थे कि यार शादेब भाई, आप भी अपने फार्म के कोई गुलाबी बकरे दिखाएं। अनम गुड़िया भी साथ है, अमार भी साथ है। आज दोनों की आपको एक धमाकेदार ऑफ़र देने वाला हूँ। 80-85 हज़ार वाला बकरा आपको कितने रेट में मिलेगा, आप लोगों की सोच भी नहीं होगी। मेरे भाई रब्ता करें, मेहरबानी करें, रब्ता करें और ये बकरे अपने नाम करें। और सस्ते बकरों की आज आपको बिल्कुल ही मुनासिब रेट पे जानवर दूंगा। जो भाई रब्ता करेगा इंशाल्लाह से वाइट गुलाबी ओरिजिनल बकरे। अन्ना बाबा जो बोलो चाचू को अस्सलाम वालेकुम। पीछे हो, आगे। अच्छा तुम बोलो अनम, तुम बोलो जल्दी, फिर वीडियो बनाते हैं। अनम और अमार के लिए लाइक करना है और कमेंट में अपनी राय लाजमी देनी है। अनम आज बाबा सस्ती ऑफ़र देना आपके चाचू को। आज तुम बहुत दिनों के बाद वीडियो बनवा रही हो, ठीक है ना। अपने चाचू को बोलो लाइक करो और शेयर करो। बोलो सस्ते बकरे हैं ना, और बकरे कैसे हैं माशाल्लाह, अच्छे हैं ना। चल अमार तुम भी बाय बाय करो। दोनों बच्चों के लिए आपने कमेंट करना। अभी आपको बाई कैमरे से जानवर दिखाता हूं। मेरे प्यारे दोस्तों, बाई कैमरे की वीडियो माशाल्लाह से बिल्कुल वाइट नुकरे गुलाबी बकरे ओरिजिनल चीज़ें। कल जैसा कि मोहम्मदपुर में वीडियो लगाई है मैंने, काफ़ी सारे मेरे दोस्त कह रहे थे कि यार शादेब भाई मंडी में आप राजनपुरी दिखाते हैं, अपने फार्म पे क्यों नहीं दिखाते। पिछली बार हमने वीडियो लगाई थी, वो बकरे थोड़े छोटे, लोग कह रहे थे कमेंट में कि छोटे सेल हो गए ना। मेरे भाई ये तो नहीं है कि सेल नहीं हुए, अल्हम्दुलिल्लाह से हम आपके लिए अच्छी चीज़ें लेके आते हैं। मेरे प्यारे भाई बकरे आप लोग देखें, सारे के सारे VIP गुलाबी ओरिजिनल बकरे। सिर्फ 2 बकरे इसके अंदर कलर वाले बकरे हैं और माशाल्लाह से इनका वजन आप दोस्तों के सामने मेरे प्यारे भाई 60 से लेके 65 kg वाले बकरे हैं। बिल्कुल ही खूबसूरत और ओरिजिनल गुलाबी बकरे आप लोग देख सकते हैं। मेरे भाई सारे के सारे VIP गुलाबी बकरे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से एक एक करके भी आपको दिखाता हूँ। आगे इनके चेहरे वगैरह आप लोग देख लें। रेट जब सुनेंगे ना, आपका दिल भी खुश होगा। मेरे भाई निहायत ही मुनासिब रेट दूंगा। वैसे भी इनका रेट होगा, लेकिन जो मैं अपने बच्चों की तरफ से आपको एक रेट दूंगा ना, अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल ही मुनासिब। ये आप अपने इलाके में, लाहौर में, गुजरांवाला में, पाकिस्तान के किसी भी शहर में इन बकरों को बेचें और फिर मुझे कहें कि शादेब भाई हमने नुकसान किया, वो नुकसान हम आपको देंगे। मैं वादे के साथ कह रहा हूँ, मेरी वीडियो रिकॉर्ड पे रख लें। और मज़े की बात है, रफ़ीक भाई ज़रा साइड पर ना, सारे के सारे दोंदे बकरे, एक बकरा भी नहीं है इसके अंदर जो 4 दांत का होगा या जो खीरा होगा। सारे के सारे VIP ओरिजिनल बकरे हैं। एक एक करके आपको बकरे दिखाता हूँ। वीडियो मेरी कंप्लीट देखने, आपको चला फिरा के भी दिखाऊंगा। अभी ये बकरों की वीडियो देखें, अभी टोकन करवाएं, कल ही रब्ता करें और फ़ौरन ही रवाना हो जाएं, ठीक है मेरे प्यारे भाई। मेरे प्यारे भाई कार्गो कहेंगे, पूरे पाकिस्तान के अंदर कार्गो की सर्विस आपके भाई की तरफ से हाजिर होगी। बाकी यह है कि मेरे प्यारे भाई माल लेना या ना लेना एक नसीब की बात है। वीडियो हमारी कंप्लीट देखनी है, रेट लाजमी सुनना है और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करनी है। अपने इलाकों में भी, आपके इलाकों में भी माल पहुँचना शुरू हो चुका है पूरे पाकिस्तान में। उधर भी आप लोग रेट चेक कर रहे हैं और भी फार्म वाले आपको रेट दे रहे हैं, लेकिन आपका भाई जो आपको रेट देगा वो बिल्कुल ही मुनासिब रेट देगा। अभी मैं अपने भाई को बोलता हूँ आपको एक एक करके जानवर दिखाए, रेट बिल्कुल मुनासिब है मेरे भाई। जो खुश नसीब भाई होगा इंशाल्लाह से आपको मिल जाएंगे। एक एक करके दिखाता हूँ, जानवर चला फिरा के दिखाऊंगा। कोई भी जानवर इसके अंदर नुक्स वाला होगा वो जानवर मेरा होगा। माशाल्लाह से आप लोग देख लें, वाइट बकरे हैं गुलाबी मेरे भाई। पूरे पाकिस्तान के अंदर लाखों में इनकी डिमांड होती है, लेकिन बात यह अल्हम्दुलिल्लाह से कुछ करेंगे तो कुछ पाएंगे। मेहनत करें और अपने दोस्तों के लिए अच्छा सीज़न लगाएं। एक एक करके दिखा यार बकरे मेरे भाई। माशाल्लाह से नंबर 1 पे बकरा आ रहा है, तो माशाल्लाह से नंबर 1 पे बकरा आ रहा है। बिल्कुल ये गुलाबी ओरिजिनल चीज़, पला पलाया बकरा आपको दे रहे हैं। रेट बिल्कुल ही मुनासिब दूंगा। मैं दूर से आपको बकरा दिखा रहा हूँ, ज़रा करीब से आपको इसके दांत दिखाओ या दांत दिखा भाई। प्योर 2 दांत का बकरा माशाल्लाह से ओरिजिनल वाइट गुलाबी बकरा। बकरे की पहचान करें, बकरे का सीना चेक करें मेरे भाई माशाल्लाह से। रेट देख लें, अल्हम्दुलिल्लाह से बिल्कुल ही मुनासिब। लाखों में नहीं, रेट आपको हज़ारों में दूंगा और बिल्कुल ही मुनासिब रेट। ये मेरे प्यारे भाई टोटल 12 बकरे हैं, 8 लाख रुपए का पैकेज है मेरे प्यारे भाई। सिर्फ और सिर्फ तकरीबन आपको 66 पता नहीं 66,200 300 में पड़ेगा मेरे भाई। मुनासिब रेट पे दे रहा हूँ। वैसे इनका रेट हम लोग बता रहे थे 70, लेकिन मैं अपने बच्चों की तरफ से आपको बिल्कुल ही मुनासिब रेट दे रहा हूँ।
रहा हूँ। एक और रेट सुन लें, सिर्फ और सिर्फ अनम और अमार की तरफ से 65,000 रुपये में पूरी लाट मिलेगी। मज़ीद भी आपको 1,000 रुपये कम है, 12 बकरों में से 12,000 मज़ीद कम हो जाएंगे। ये नंबर 1 पे आ रहा, अभी आपको 2 नंबर वाला दिखाता हूँ। 2 नंबर वाला ले आया यार मेरे दोस्तों, माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 2 पे बकरा। ये भी प्योर 2 दांत है और बिल्कुल ये गुलाबी ओरिजिनल चीज़। सबके दांत आपको दिखाता जाऊंगा। रेट कितना बताया? 65,000 रुपये मेरे भाई। मंडियों में आप लोग रेट चेक करें, इस तरह के बकरे का 85 से 90,000 रुपये रेट देते हैं, लेकिन आपका भाई आपको मुनासिब रेट दे रहा है। दांत दिखा यार इसके शानी भाई, ये देखें प्योर 2 दांत का बकरा। ये 2 नंबर पे आ रहा है दोस्तों। अल्हम्दुलिल्लाह से बिज़नेस करें, पूरे पाकिस्तान के अंदर इस चीज़ की डिमांड है मेरे भाई। जब लोग देखते हैं ना इसकी गुलाबी चीज़ को, गुलाबी होंठ, गुलाबी नकोड़ा, गुलाबी फेस, गुलाबी आँख, अल्हम्दुलिल्लाह से लोग खुश हो जाते हैं मेरे प्यारे भाई। ये आ रहा है नंबर 2 पे। अभी आपको 3 नंबर वाला दिखाता हूँ दोस्तों। माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 3 पे बकरा। इस बकरे की भी क्वालिटी और इसकी खूबसूरती देख लो। चुन चुन के जानवर लेकर आए हूँ आज एक एक करके, क्योंकि लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि यार शादेबी हम आपकी वीडियो देखते हैं, हमें क्या फ़ायदा होता है वीडियो देखने का, कोई आप अपने फार्म के बकरे दिखाएं, गुलाबी बकरे दिखाएं। ये देखें माशाल्लाह, इसके दांत दिखाए यार, प्योर 2 दांत है। डर क्यों रहे हो? दांत दिखाओ। ये 2 दांत का आ रहा है, जाने दो इसको परली साइड से। ये 3 नंबर पर आ रहा है मेरे भाई। ये एक आपको गिफ्ट के तौर पर दे रहा हूँ मेरे भाई, माशाल्लाह से आप लोग देख लें। ये आ रहा है नंबर 3 आ चुके हैं ना, बल्कि 3 बकरे आ चुके हैं। अभी आपको 4 नंबर वाला दिखाता हूँ, ये आप लोग देखें। ये देखें इस बकरे को भी देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आ रहा है नंबर 4 पे। चश्मे निशान है इसके अंदर थोड़ा सा, और दांत चेक करवा यार अपने दोस्तों को। ये देखें कम से कम लाहौर के अंदर मेरे प्यारे भाई 90-95 हज़ार रुपये का है, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ 65,000 रुपये मिल रहा है। एक महीने से भी कम टाइम पड़ा हो, 5-5 हज़ार खर्चा कर लो यार। 70 में भी आपको बकरा पड़े, आप आराम से लाख का बकरा सेल कर सकते हैं। लाख से तो ऊपर तो आराम से जाता है मेरे भाई। ये माशाल्लाह से आ रहा है नंबर 4 पे। ले जाए यार शानी भाई इसको भी माशाल्लाह। लाटू में लोग क्या करते हैं, जानबूझ के रेट आप दोस्तों को कम बताते हैं। लाट के अंदर आपको क्या पता यार, 50 बकरे के अंदर कौन सा बकरा कैसा नज़र आता है। चला फिरा के दिखाया जी, लाख वाला बकरा हम आपको 75 में दे रहे हैं, 70 में दे रहे हैं। आप इतनी दूर से आओ, वो चीज़ वो तो आप तो जी 50 बकरा ही देखेंगे। लेकिन मेरे भाई एक एक करके क्यों दिखाता हूँ, ताकि आप मुझसे ऑनलाइन लें या मुझे बयाना टोकन भी करें ना, तो इधर आके आपको पता चले कि यार शादे भी आपने वीडियो में क्या चीज़ दिखाई थी, रियल में क्या चीज़ नज़र आ रही है। ये आ रहा है माशाल्लाह से 4 बकरे। अभी आपको 5 नंबर वाला दिखाता हूँ। ये देखें, ये गुलाबी, सारे के सारे गुलाबी बकरे डाले हैं और बिल्कुल ही खूबसूरत बकरे डाले हैं माशाल्लाह से, ओरिजिनल चीज़ें। ये माशाल्लाह से आ रहा है 5 पे। दांत चेक करवा यार इसके, प्योर 2 दांत के अंदर। इसको भी जाने दे यार 5 नंबर वाले को। जो चीज़ दिखाएंगे इंशाल्लाह से, जो बात करेंगे उससे पीछे नहीं हटेंगे। ये मेरे भाई आ चुके हैं माशाल्लाह से 5 बकरे। ये आप लोग चेक कर लें, बिल्कुल ही ज़बरदस्त चीज़ें। दोबारा बार बार क्यों दिखा रहा हूँ, इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आपको शिकायत ना मिले किसी चीज़ की। ये 5 आ चुके हैं। अभी मेरे दोस्तों को आपको अल्हम्दुलिल्लाह से नंबर 6 वाला ये बकरा देखें। सारे माशाल्लाह से एक से बढ़कर एक बकरा है, और अल्हम्दुलिल्लाह से खूबसूरत बकरा, क्योंकि वज़न भी बिकता है और ख़ूबसूरती भी बिकती है। अल्लाह की राह पे खूबसूरत चीज़ देनी चाहिए मेरे भाई। आप कुर्बानी करो या सेल परचेज़ करना चाहो तो आप लोग ये लाट लाजमी लो मेरे भाई। माल लेना या ना लेना एक नसीब की बात है। दिल खोल के लाइक करना है और मेरे बच्चों के लिए कमेंट करना है। ये कौन से नंबर पे आ रहा है? 6 नंबर पे आ रहा है। दांत चेक करा यार इसके। ये देखें वाइट बकरा माशाल्लाह, जाने दे इसको भी। और दोस्तों माशाल्लाह से एक और बकरा आ रहा है। छोटा बकरा हो ना, इसी तरह का बकरा 40 से 45 हज़ार रुपये में बिकता है, लेकिन आपको साल से 1.5 साल की मेहनत के बाद भी मेरे प्यारे भाई 65 हज़ार रुपये में दे रहे हैं। इसलिए दे रहे हैं ताकि आप भी अपने बच्चों के लिए रोज़गार कमाएं और हक हलाल का रोज़गार कमाएं। ये देखें दांत चेक करा यार, तोता शेफ के अंदर ओरिजिनल प्योर 2 दांत है। 2 दांत की आपको पता है 4 दांत से 10 हज़ार रुपये डिमांड ज़्यादा होती है, लेकिन हम आपको अल्हम्दुलिल्लाह से रेट क्या दे रहे हैं, बिल्कुल ही 4 दांत के बराबर के बकरे का। ये आ रहा है नंबर 7 पे। अभी आपको 8 नंबर वाला दिखाते हैं, जाने दे यार इसको भी। और दोस्तों माशाल्लाह से ये आ रहा है नंबर 8 पे। टाइम काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, जल्दी जल्दी अभी वीडियो बनाते हैं। तो ये 8 नंबर पे बकरा आ रहा है। इसके दांत चेक करा यार, प्योर दोंदा बकरा माशाल्लाह से। झालर देखे, मेरा फेवरेट बकरा आ रहा है। ये आ रहा है नंबर 8 पे। तो अभी दोस्तों को 9 नंबर, 10 नंबर, 11 और 12 वाला दिखा के फिर पूरी लाट एक साथ जल्दी जल्दी दिखाते हैं। जाने दे यार इसको भी। सुभान अल्लाह मेरे भाई, इस चीज़ को भी आप लोग देखें ना, बड़ा ही खूबसूरत चीज़ है। इसके भी दांत चेक करा दे यार शानी भाई। ये देखें करीब से दिखाऊं, प्योर दोंदा। और ये माशाल्लाह से आ रहा है कौन से नंबर पे? 9 नंबर पे आ रहा है। 9 नंबर पे आ रहा है। अभी ना वो ज़रा अबलग प्रिंट का भी बकरों को शौक करवा दोस्तों को। ये आप लोग चेक कर लें, नंबर 9 पे आ रहा है। दोस्तों माशाल्लाह से ये अबलग प्रिंट का एक बकरा आ रहा है माशाल्लाह से, हैवी वेट के अंदर। आपके इलाके में 1 लाख रुपए का बिकेगा, ना बिके गारंटी है। 90 का भी ना बिके यार मेरे प्यारे भाई, 85 का तो बिक सकता है। 85 का भी ना बेचो, 80 हज़ार रुपये का तो आराम से बिक सकता है ना मेरे प्यारे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह से। ये देखें मेरे भाई,
दांत चेक करवा यार दोस्तों को ज़रा, ये भी प्योर 2 दांत मेरे भाई। ये आ रहा है नंबर 10 पे। अभी 11 और 12 वाला दोनों एक साथ दिखा, टाइम ओवर हो चुका है, मगरिब की अजान भी होने वाली है, जल्दी कर। और दोस्तों माशाल्लाह से आ रहा है नंबर 11 पे। लड़का बोलता है एक एक करके दिखाएंगे, चलो मैंने कहा ठीक है। ये 11 पे आ रहा है दोस्तों। दांत दिखा यार इसके, ये भी देखें प्योर 2 दांत का है, ये देख लें, ठीक है ना। ये ना कहना कि एक निकाल रहा है, दोनों निकाल चुका है गारंटी के साथ। ये 11 पे आ चुका है। अभी अपने दोस्तों को नंबर 12 वाला आया, 12 वाला ले आ, फिर सारे बकरे एक साथ दिखा दोस्तों को। ये दोस्तों माशाल्लाह से इस तरह का छोटा बच्चा हो ना, आपको पता है तोता शेफ के अंदर 40,000 रुपये का भी बच्चा नहीं देते, जिसके पास भी खड़ा हो। लेकिन ये भी प्योर 2 दांत के अंदर गुलाबी ओरिजिनल चीज़। नाक और फेस चेक करें, दांत दिखा यार इसके भी, ये देखिए प्योर 2 दांत। अभी सारे बकरे एक साथ दिखाते हैं अपने दोस्तों को। ये 12 आ चुके हैं। ये आपको 65,000 के हिसाब से फाइनल प्राइस होगी। अगर आप इसमें कहेंगे ना एक 5 रुपये की भी शादी भाई कमी करो, वो भी नहीं करूँगा। ये बकरा देख लें कम से कम 85,000 रुपये का, लेकिन आपको 65,000 रुपये में दे रहे हैं ताकि अपने इलाके में बिजनेस करें। आप कहेंगे आप सस्ता क्यों दे रहे हैं? मेरे प्यारे भाई, हमारे इलाके में हज़ारों की तादाद के अंदर माल है। इधर लोग पालते हैं, इधर लोग साला साल पाल के, हम घरों से मेहनत करके अपने बकरे तैयार करते हैं, तब जाके बेचते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से छोटा छोटा जानवर की अरेंजमेंट करते हैं। तो अभी पूरी लाट एक साथ दिखाते हैं। तो उम्मीद करते हैं मेरे दोस्तों आज की मेरी वीडियो पसंद आई हो। मेरे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को ज़रूर